नाखून काटते समय अगर हर बार डर लगता है कि कहीं ज्यादा न कट जाए, तो यह इलेक्ट्रिक नेल क्लिपर आपकी टेंशन खत्म कर देगा। बच्चों के नाखून काटने हो या अपने, यह बिना दर्द और बिना झंझट के काम कर देता है। इसकी ऑटोमेटिक ट्रिमिंग और शांत आवाज इसे इस्तेमाल करना आसान बना देती है। सबसे मजेदार बात, कटे हुए नाखून इधर उधर उड़ते नहीं, अंदर ही जमा हो जाते हैं। सफाई का झंझट भी खत्म। USB से चार्ज हो जाता है, इसलिए बैटरी ढूंढने की परेशानी नहीं। छोटा सा है, इसलिए कहीं भी साथ ले जा सकते हैं। मैंने इस्तेमाल किया तो लगा वाह, अब नाखून काटना भी इतना आसान हो सकता है। अगर आप स्मार्ट और सुरक्षित ग्रूमिंग चाहते हैं तो इसे एक बार जरूर देखें। ऐसे और उपयोगी प्रोडक्ट्स आपको ओब्लिवियन वेबसाइट पर मिल जाएंगे।